गाइस, सो वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आप सबकी डिमांड थी कि आप हमें एक बार फ्रिज में सामान आप कैसे रखती है ये दिखाओ, कि मैं अपने फ्रिज में क्या क्या रखती हूँ। तो मैं आज आपको दिखाती हूँ कि मैं सो लेट स्टार्ट इट। देखिए, अब मैं अपने फ्रिज को खोलती हूँ। टन, बहुत प्यारा सा फ्रिज है, छोटा सा है लेकिन बहुत प्यारा सा है। आपको देखकर बहुत मज़ा आएगा। ये देखिए, फर्स्ट आप डोर देखिए। मेरा डोर पे मैंने इतने सारे मसाले रखे हुए, क्योंकि मैं ना खूब सारा खाना बनाती हूँ, तो फिर मेरे को बहुत अच्छा लगता है जो सारे मसाले कलेक्ट करना। ये मेरी ब्रेड रखी हुई है, ये लेमन्स है, नींबू, और उसके बाद मेरी कॉफ़ी फिर ये है ये सूप मेरा। देन फिर उसके बाद है ये घी, इसमें मैंने घी रखा हुआ है भर के, और मैंने अपने इसमें बेकिंग सोडा भी मैंने फ्रिज में रखा हुआ है। देन उसके फिर बाद में कोल्ड ड्रिंक्स है, कोल्ड ड्रिंक्स और ये सॉसेज है, सोया सॉस, टमाटो सॉस, चिली सॉस एंड अगेन वन सॉस। उसके बाद में फिर मैंने पीछे यहाँ पे कुछ चना रखा हुआ है। उसके बाद नीचे मेरी वाटर बॉटल्स है, सारी की सारी वाटर बॉटल्स है मेरी। देन फिर उसके बाद में मही है, ये मेरी मम्मा ने मेरे घर से ना मेरे लिए मही भेजा था खूब सारा, जो मेरे पास अभी तक के रखा हुआ है। तो ऐसा आप लोग रख सकते हैं, खूब सारा, छोटा सा है लेकिन बहुत सारा स्पेस है मेरे फ्रिज में, सारा सिस्टमेटिक जमा रखा है मैंने इसमें। देन फिर उसके बाद मैं आपको अपना, इसमें मैंने खूब सारी सब्जियां रखी हुई है, खूब सारी ना, थोड़ी थोड़ी सब्जियां है जितना मुझे लगता है। तो ये मैंने यहाँ पे भिंडी रख रखी है, ये बीन्स है, गाजर जैसे आपको दिख रहा होगा। उसके बाद फिर टमाटर्स है, और एक मैंने ककड़ी रख रखी है इसमें। देन फिर उसके बाद हम आगे आते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसमें फ्रूट्स रख रखे हैं। ये फ्रूट्स तो मुझे बहुत सस्ते से मिल गए थे, तो मैंने खूब सारे फ्रूट्स ले लिए इस बार। और उसके बाद फिर यहाँ पे थोड़ा सा मेरी मम्मा ने मेरे लिए आटा भेजा था, फिर शायद तो ये मिक्स आटा है, मिक्स लाइक ज्वार, गेहूँ, बाजरा, मक्का, तो रख रखा है मैंने इसको फ्रिज में। बाहर रखने से क्या ख़राब हो जाता है, रूनी हो जाती है, तो इसलिए मैंने इसको फ्रिज में रख रखा है। उसके बाद इसको हम यहाँ रख देते हैं। उसके बाद मेरे पास ये वाला है डिब्बा, इसमें मैंने रवा, मैदा सब मैंने इसी में रख रखा है। इसको वापस के अंदर डाल देते हैं। उसके बाद में मेरी एक और टोकरी है, टोकरी में मैंने पालक रख रखी है। कितने दिनों से लिया पालक, जैसे कि वैसी है इसमें, आप भी ऐसे ही रखा करिए। उसके बाद में लहसुन है, मैंने खूब सारे लहसुन छिलकर रख दिए थे इसमें, और अदरक। ये मेरी प्रोटीन बॉटल, मेरा जिम का सामान भी रखा हुआ है इसमें काफ़ी सारा। उसके बाद में देखिए मिर्च की टोकरी मेरी। देन फिर उसके बाद इसमें रखा है दही। ये सब मैं अपने जिम के टाइम यूज़ करती हूँ, तो मैं सारी चीज़ें अपने पास पहले से कलेक्ट करके रख लेती हूँ, ताकि मुझे बाद में प्रॉब्लम ना हो। और ये है मेरा लेमन वाटर है, मतलब नींबू का पानी, जो मैं पहले से रात में, मैं सुबह पीती हूँ, तो मैं रात में बना के इसको रख लेती हूँ और सुबह में पी लेती हूँ। और ये है ये स्प्राउट्स मेरे। उसके बाद में इसमें नीम की पत्तियाँ है, ये भी मैंने खूब सारी कलेक्ट करके रखी थी, अभी थोड़ी सी बची है। और इसमें क्या है भाई, इसमें भी स्प्राउट्स ही है खूब सारे। सैलेड है जो मैं रात को ही तैयार कर लेती हूँ, मैं तो दिन भर सैलेड खाती रहती हूँ। तो फिर ये गाजर है, गाजर के बाद इसमें कुकुम्बर, ककड़ी बाद में हम इस टोकरी में आते हैं। तो इसमें मैंने रख रखी है मटर, छिल करके रख रखी है बढ़िया टिश्यू पेपर में बहुत अच्छे से। और उसके बाद फिर यहाँ पे मेरे पास अचार रखा हुआ है। अचार मेरी मम्मा ने मेरे लिए भेजा था घर से, तो मेरे पास रखा हुआ है अभी तक के। फिर उसके बाद में है तो ये धनिया, इसमें धनिया रखा हुआ था मैंने, जैसा का वैसा ही है। जब से लिया था उसको काफ़ी अच्छे से मैंने साफ़ करके और फ्रिज में रख दिया ऐसे, ठीक है। उसके बाद हम इसमें आते हैं। तो ये काफ़ी कूल होता है ये वाला पोर्शन, तो मैंने इसमें चीज़ रख रखा है, लाइक पनीर। उसके बाद हम जब फ्रीजर में आते हैं, तो इसमें मेरी चॉकलेट्स है, मेरी फेवरेट चॉकलेट, डार्क चॉकलेट। देन उसके बाद ये आइस है,
और ये है आइसक्रीम। तो वेल दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा फ्रिज?